जब मेरे हाथ से कोई काम बिगड़ जाता था तो उनकी डांट में भी एक प्यार दिखाई देता था, और जब काम सही होता था उनकी नजरों में फख्र दिखाई देता था। और मैं अगर आज उस्ताद बन सका हूं तो सिर्फ इसलिए क्योंकि किसी दिन किसी कोने में कोई मुझे छोटू कह के काम सिखाता था। और रिस्पेक्ट है उस उस्ताद के लिए जो आज भी मेरे हाथों में अपना हुनर जिंदा रखे हुए हैं। और ये लास्ट लाइन हम सब के उस्ताद के लिए। हम मैकेनिक जरूर हैं, लेकिन हमारे अंदर हमारे उस्ताद की रूह काम करती है। ओके।